आप काम क्या करते हो? मैम ये रोड देख रहे हो, ये हमने बनाया, कॉन्ट्रैक्टर है हम। अच्छा, अब तो ये रोड बन गई, तो फिर अब क्या कर रहे हो आप? अब तोड़ेंगे इसे। अब तोड़ोगे क्यों? अब सिवर लाइन डालनी है ना इसमें। अच्छा, वो तो पहले ही डलती है ना। ऑर्डर तो अब आया है ना। बैगन। अच्छा, तो अब इसे तोड़ोगे फिर आप बनाओगे इसे, हाँ, तो उसमें आपको लग जाएगा करीब 1 साल। उसके बाद क्या करोगे आप? उसके बाद फिर तोड़ेंगे इसे। अब फिर क्यों तोड़ोगे? इस लाइन भी तो डलेगी ना। अच्छा।